हेलो फ्रेंड्स, ये बेबी का वेंटिलेटर पे आज सेकेंड डे है जो कि कल इनका प्लान करा गया एक्सट्यूबेशन के लिए। वेंटिलेटर से निकाला जाएगा इनको। और ये देख लीजिए आप, ये आंखें खोले हुए एक्टिव हैं, बहुत फिज़िकली सही लग रहा है कि ये विंड से आउट होने के बाद ये मेंटेन करेंगे, सही रहेंगे। हाथ पैर देखिए कितने अच्छे से चला रहे हैं, एक्टिव हैं। और इनका ऑक्सीजन लेवल भी 36% पर ही दिया जा रहा है। इनका कल का निकालने का प्लान है मशीन से, और ये देखने से लग रहे हैं कि ये निकल सकते हैं कल।